हाय गाइस, आपने कई प्रकार के जानवर देखे होंगे और उनकी आवाज भी सुनी होगी, पर क्या आपने ऐसे व्यक्ति को देखा है जो अपने मुंह से ही सभी प्रकार के जानवरों की आवाज निकाल लेता है? तो इनसे मिलिए। ये जनाब अपने मुंह से ही सभी प्रकार के जानवर की आवाज निकाल लेते हैं। इनकी आवाज को सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। और मुर्गा सुबह 4 बजे मुर्गा बोले, वो क्या बोले। और कुत्ता, बड़ा कुत्ता क्या बोले। वो बड़ा कुत्ता की आवाज सुने छोटे ऊंचे हो गए, तो छोटे ऊंचे बोले। और बकरी की आवाज, बकरी क्यों बोले। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और फैक्ट से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लें ताकि हमारी सारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ में।